एक गांव में एक किसान रोज अपने आंगन में मक्का सुखाता था। उसने देखा हर दिन कुछ दाने कम हो रहे हैं। छुपकर देखा एक तोता मुंह में मक्का लेकर उड़ रहा है। अगले दिन किसान गुस्से में झाड़ू लेकर खड़ा हो गया, लेकिन तोता इस बार मक्का नहीं लाया बल्कि उसके सामने एक चमकदार हीरा छोड़ गया। किसान हीरे को देखकर हैरान रह गया। इस तरह हर दिन मक्के के बदले तोता उसे हीरे देने लगा। हीरे बेचकर किसान ने बहुत सारा पैसा कमाया और तोते के साथ उसकी गहरी दोस्ती हो गई। लेकिन तोता चुपचाप रोता रहा क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।